हेलो मेरे भाई, आज इमरान भाई सर्विस सेंटर में एक HF डीलक्स आई है जिसमें स्टार्टिंग प्रॉब्लम है और आवाज भी है हेड में। देखिए या पिस्टन है या पूरी तरीका से जाम हो गया है और यह समन है धोन के लिए। यह देखिए मैंने हेड सिलेंडर जो है सफाई कर दिया है, अब इससे फिट करना है। यह सिलेंडर है, इस स्कारिंग लगा चुके हैं। हम लोग पैकिंग लगा रहे हैं। और यह पैकिंग लग चुका है। अब हम लोग उसको बैठा रहे। अब यह देखिए हम लोग पैकिंग लगा रहे हैं और यह पैकिंग देखिए। अब सिलेंडर बैठा रहे हैं जिससे सिलेंडर बैठ गया। अब हम लोग ऊपर कर रहे हैं हेड को। यह हेड देखिए, हेड में अगर ताफिट वाला सॉकेट नहीं लग रहा है तो इसे कैसे लगाना है। अगर अंदर नहीं जा रहा है तो ताफिट लूज कर दो, तब लगेगा। अरा अपने आप अंदर चल जगह। यह पैकिंग लग चुका है और इसका पैकिंग का ध्यान रखना है, सॉल्यूशन देकर लगाना है। यह हेड भी हम लोगों ने लगा लिया। यह देखिए मोबाइल भी, यह देखिए। मैंने टाइमिंग सेट कर दिया है। या टाइमिंग मीला लेना है। जब भी दलवाए कैस्ट्रोल का दलवाया, कैस्ट्रोल मोबाइल बढ़िया होता है। दल दिया है, आप भी देखिए गड़ी स्टार्ट हो गया है। धन्यवाद।